जा रही खांसी और जुकाम का काढ़ा। चलिए अपने किचन में। काढ़ा बनाने के लिए मैंने आधा चम्मच मेथी दाना, आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच आखा धनिया, हल्दी पाउडर, गुड़ और 1 इंच अदरक का टुकड़ा, तेज पत्ता, 4 लविंग, काली मिर्च और दालचीनी और 1 मैंने नींबू लिया है। तो चलिए हम बनाते हैं काढ़ा। मैं गैस ऑन कर देती हूँ। तो मैंने इसमें बगुला रखा है। मैं इसमें 2 ग्लास पानी डालूंगी। और इसको बॉयल होने के लिए रख देते हैं। देखिए हमारा पानी बॉयल होने लग गया है। अब मैं इसके अंदर काली मिर्च को मैंने थोड़ा सा कूट दिया है, तो मैं इसके अंदर डालूंगी। थोड़ा दरदरा किया है मैंने इसको। अब मैं इसके अंदर लविंग को भी थोड़ा सा दरदरा किया है, तो मैं इसके अंदर ऐड करूंगी। ये दालचीनी वो मैं इसके अंदर ऐड कर दिया। आखा धनिया, काला नमक, अजवाइन, मेथी दाना, तुलसी के पत्ते और मैं अदरक को थोड़ा सा कूट देती हूँ। अदरक, तेज पत्ता, एक 1.5 पिंच हल्दी। अब इस पानी को हम बॉईल होने देना है और इसको 1/4 तक रखना है। एकदम से गाढ़ा होना चाहिए हमारा, सारा है जो मसाला डाला है और इसके अंदर मेल्ट हो जाए। बहुत सारे लोग दवाई को अवॉइड करते हैं, इसके लिए मैंने काढ़ा आपको बताया है। ये काढ़ा बहुत ही लाभदायक और सर्दी के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। सर्दी, जुकाम और खांसी के लिए, जिसको भी बहुत टाइम का कफ वगैरह जमा हुआ हो वो निकल जाता है। ऐसे आज मुझे भी सर्दी जैसा लग रहा है, तो मैंने आज बनाया, तो मैंने सोचा मैं आपको बता दूं ताकि आपको भी दवाई से परहेज होए और आप इस काढ़ा को बना के आप ले सकते हैं। और इसको 2 या 3 टाइम लेना, सुबह, दोपहर में और रात को सोते टाइम, ताकि दूसरे दिन आपको फटाक से सर्दी खत्म हो जाए, जुकाम खांसी वगैरह जो भी हो। और ये हमारे बॉडी के टॉक्सिन्स को भी निकालता है और हमारे को स्वस्थ बनाता है। तो अभी इसको बॉईल होने देना है। जब तक इसका 1/4 पानी नहीं रह जाए तब तक इसको बॉईल करना है। देखिए हमारा पानी आधा हो चुका है। मैं इसके अंदर गुड़ डाल देती हूँ। हमने 2 गिलास पानी डाला था, अभी 1 गिलास रह चुका है। अब इसको और आधा करना है, तो हम इसको बॉईल होने के लिए छोड़ देते हैं। देखिए हमारा पानी 1/4 हो चुका है। हमने यहाँ तक पानी दिया था, अब ये इतना बचा है। हम गैस को ऑफ कर देते हैं। अब ये काढ़ा मैं 1 कप में छान लेती हूँ। देखिए हमारा ये काढ़ा इतना बन चुका है। अब इसके अंदर
आधा नींबू निचोड़ेंगे जब भी पीना हो तब, और इसको थोड़ा सा ठंडा होने दें। इसको एकदम भी ठंडा नहीं करना है, हल्का सा निवाया रख के इसको पी लेना है ताकि हमारी सर्दी ख़त्म हो जाए। अगर आपको मेरा ये नुस्खा पसंद आया तो कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।